यार क्यों बंक मार रहा है? अब भी मौका है, बच जाएंगे। पहले मारा तूने कभी बंक? ना यार मैंने न मारा, मैं साले संजय ने देख लिया तो। संजय संजय संजय, अबे क्यों डरते हो तुम संजय से? क्या है उसमें ऐसा है? तुम्हारी वजह से ना हर जगह दिखाई देता हूँ मुझे संजय। मूड खराब करके रख दिया साले ने। मुझे तो समझ में नहीं आता क्यों डरता है उससे स्कूल पूरा। आज साला बंक नहीं मारूंगा, आज उस संजय को मारूंगा। संजय सर मजाक कर रहा है, छोड़ो संजय सर।